الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وإن قال بعتكها على أنها مئة ذراع بمئة درهم كل ذراع بدرهم فوجدها ناقصة فهو بالخيار إن شاء أخذها بحصتها من الثمن وإن شاء تركها وإن وجدها زائدة كان المشتري بالخيار إن شاء أخذ الجميع كل ذراع بدرهم وإن شاء فسخ البيع. ترجمة سماعت کریں. وَإِنْ قَالَ بِعْتُكَهَا, اور اگر بائے نے کہا کہ میں نے یہ زمین بیچ دی, عَلَىٰ أَنَّهَا مِئَةُ زِرَاعٍ بِمِئَةِ دِرْحَمٍ, اس شرط پر کہ یہ زمین سو گز ہے سو درہم کے عوض, كُلُّ زِرَاعٍ بِدِرْحَمٍ, ہر گز ایک درہم کے عوض, فَوَجَدَهَا نَاقِصَةً, مشتری نے اس کو کم یعنی سو گز سے کم پایا, فہو بالخیار, تو اس کو اختیار حاصل ہوگا, ان شاء اخذها بحصتها من الثمن, اگر چاہے تو وہ زمین کو اس کے حصے سمن کے عوض لے لے, وان شاء ترکها, اور اگر چاہے تو بے کو ترک کر دے کینسل کر دے, وان وجدها زائدۃ, اور اگر مشتری نے زمین کو زائد پایا سو گز سے زائد پایا, کان المشتری بالخیار, تو مشتری کو اختیار ہوگا, ان شاء اخذ الجميع, اگر چاہے تو وہ مکمل زمین کو لے لے, کل ذراع بدرہم, ہر گز ایک درہم کے عوض, وان شاء فسخ البيع, اور اگر چاہے تو بے کو فسخ کر دے. اس عبارت میں مصنف علیہ الرحمہ نے یہ مسئلہ ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی زمین کو بیچتا ہے یہ کہہ کر کہ یہ سو گز ہے سو درہم کے عوض, ہر گز ایک درہم کے عوض, تو مسئلے کی دو صورتیں مصنف آگے ذکر کر رہے ہیں کہ یا تو مشتری سو گز زمین کو سو گز سے کم پائے گا یا سو گز زمین کو سو گز سے زائد پائے گا. اگر مشتری زمین کو سو گز سے کم نبے گز پاتا ہے تو ایسی صورت میں اس کو پورے سو درہم نہیں دینے ہوں گے, بلکہ وہ نبے درہم ہی دے کر زمین کو خرید سکتا ہے. اور اگر مشتری زمین کو سو گز کے بجائے زائد ایک سو دس گز پاتا ہے تو یہ زیادتی مشتری کو فری میں نہیں ملے گی, بلکہ اس کو لینے کے لیے اسے مزید دس درہم دینے ہوں گے. تھوڑا سے اگر آپ دھیان دیں تو گزشتہ کل کی مجلس میں اصل اور وصف کو سمجھایا گیا تھا کہ مکیلات اور موزونات وہ اشیاء جو کیل کر کے یا وزن کر کے لی دی جاتی ہیں, ان میں ٹکڑے ٹکڑے کر دینا ان اشیاء کو عیب دار نہیں کرتا ہے, اور ان میں کمی زیادتی یہ اصل ہوتی ہے, اور پیمائشی اشیاء جن کے ٹکڑے کر دینے کی وجہ سے ان میں عیب پیدا ہو جاتا ہے, مثلا کپڑا زمین, تو ان میں کمی زیادتی یہ وصف ہوتی ہے. اور اصل اور وصف کا ضابطہ گزشتہ کل کی مجلس میں دو الگ الگ مسئلوں کو ذکر کر کے سمجھایا گیا تھا کہ اصل کے مقابلے میں قیمت آتی ہے اور وصف کے مقابلے میں قیمت نہیں آتی ہے. وصف کے مقابلے میں قیمت نہیں آتی ہے, آج کی مجلس میں جس متن کو پڑھ کر ترجمہ کر کے اس کی وضاحت کی جا رہی ہے, اس متن سے پہلے گزشتہ کل جو ذکر کیا گیا تھا کہ ایک شخص نے دس گز کپڑا بیچا دس درہم کے عوض, سو گز زمین بیچا سو درہم کے عوض, تو چونکہ زمین اور کپڑا یہ پیمائشی اشیاء کے قبیل سے ہے,
इसलिए उनमें कमी ज़्यादती ये वस्फ़ है। इसीलिए गुज़िश्ता कल के मसले में आपने सुना और उसको समझा कि कपड़ा 9 गज निकल रहा था, फिर भी उसको पूरे 10 दिरहम देने पड़ रहे थे, क्योंकि 10 गज का जिक्र ये तरगीब और तहरीज के लिए था, क्योंकि वस्फ के मुकाबले में कोई कीमत नहीं आती है। और अगर यही कपड़ा 12 गज निकल रहा था तो 2 गज मुश्तरी को फ्री में मिल जा रहे थे, इन 2 गजों का अलग से 2 दिरहम मुश्तरी पर वाजिब नहीं था, क्योंकि वस्फ के मुकाबले में कीमत नहीं आती। 100 गज जमीन बेचा और ये जमीन 90 गज निकली, तब भी मुश्तरी को पूरे 100 दिरहम देने पड़े, क्योंकि वस्फ के मुकाबले में कीमत नहीं आती। और यही जमीन गुज़िश्ता कल के मसले में आपने सुना कि वो 110 गज निकली थी, तो ये 10 गज मुश्तरी का फायदा हो गया, इन 10 गज जाइद के इवज मुश्तरी को कोई दिरहम नहीं देने पड़े। वही मसला आज की इस मजलिस में भी जिक्र किया जा रहा है कि बाय अपनी जमीन बेच रहा है ये कहकर कि ये 100 गज है 100 दिरहम के इवज, बिल्कुल वही मसला है। और जमीन भी पैमाइशी अशिया के कबील से है, लिहाजा यहां पर भी कमी ज्यादती वस्फ होना चाहिए, जैसे कि गुज़िश्ता कल के मसले में थी। और जब कमी ज़्यादती ये वस्फ़ है तो आगे मुसन्निफ़ अलैहिर्रहमा जो ये मसला ज़िक्र कर रहे हैं, वह इन वजदहा नाक़िसतन, कि अगर मुश्तरी ने ज़मीन को 100 गज़ से कम पाया तो उसको इख्तियार है, इंशा अख़दहा बिहिस्सतिहा मिन अस-समन, कि अगर चाहे तो वो 90 गज़ ज़मीन को 90 दिरहम देकर ले ले, जबकि गुज़िश्ता कल के मसले में था कि 90 गज़ ज़मीन निकल रही थी तो पूरे 100 दिरहम देने पड़ रहे थे। और आगे मुसन्निफ़ अलैहि रहमा जिक्र कर रहे हैं, वह इन वजदहा ज़ाइदतन, और अगर मुश्तरी ने ज़मीन को ज़ाइद पाया तो मुश्तरी को जो ज़मीन ज़ाइद मिली है 100 गज के बजाय 110 गज, ये 10 गज को हासिल करने के लिए मज़ीद 10 दिरहम देने होंगे, जबकि गुज़िश्ता कल के मसले में बयान किया गया था कि ये ज़्यादती मुश्तरी को फ्री में मिल जाएगी। तो सवाल ये पैदा हुआ कि जब ज़मीन ये पैमाइशी अशिया के कबील से है और इसमें कमी ज़्यादती वस्फ़ है और वस्फ़ के मुकाबले में कीमत नहीं आती, इसी को मद्देनज़र रखते हुए गुज़िश्ता कल के मसले में ज़मीन कम निकल रही थी तो भी पैसा पूरा देना पड़ रहा था, ज़मीन ज़ाइद निकल रही थी तो पैसा ज़ाइद नहीं बल्कि उतना ही देना पड़ रहा था, और ये ज़्यादती फ्री में मुश्तरी को मिल जा रही थी, लेकिन आज के मसले में कहा जा रहा है कि ज़मीन कम निकल रही है तो 90 गज ज़मीन को हासिल करने के लिए 90 दिरहम ही देने होंगे, 100 दिरहम नहीं देने होंगे। और अगर ज़मीन 100 गज के बजाय 110 गज निकल रही है तो ये ज़्यादती मुश्तरी को फ्री में नहीं मिलेगी, ये फ़र्क क्यों हुआ? तो उसका जवाब ये है कि आज के इस मसले में बाएं ने वस्फ को कुल्लु ज़िराइन बिदिरहमिन कहकर असल बना दिया है, लिहाजा इबारत पर ध्यान दें, वइन काला बिअतु कहा अला अन्नहा मिअतु ज़िराइन बिमिअति दिरहमिन, मैंने ये ज़मीन बेच दी इस शर्त पर कि वो 100 गज हैं 100 दिरहम के इवज, कुल्लु ज़िराइन बिदिरहमिन, ये जो इजाफा कर रहा है ये इजाफा गुज़िश्ता कल के मसले में नहीं था, लिहाजा ये जो इजाफा उसने अलग से किया कि हर गज 1 दिरहम के इवज, तो इस जुमले ने यहाँ के वस्फ को असल बना दिया। और जब असल बन गया तो 90 गज ज़मीन जब निकल रही है तो 90 गज में हर गज की तरफ से 1 दिरहम के हिसाब से 90 दिरहम ही देने होंगे, इसलिए कि असल के मुकाबले में कीमत आती है और यहाँ असल 90 है तो दिरहम भी 90 होंगे। और जब ज़मीन 110 गज निकल गई तो यहाँ असल 110 हैं और हर असल के मुकाबले में कीमत आती है, इसलिए हर असल को हासिल करने के लिए उसको अलग से दिरहम देने होंगे, जिनकी तादाद 100 दिरहम नहीं बल्कि 110 दिरहम होगी। ये बारीक फ़र्क है, इस वजह से मसला यहाँ बदल गया। आगे मुसन्निफ़ अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, वलौ काल बिअतु मिनका हादिहि रिज़मता अला अन्नहा अशरतु अस्वाबिन बिअशरत बिमिअति दिरहमिन कुल्लु थौबिन बिअशरतिन फ़इन वजदहा नाक़िसतन जाज़ल बैउ बिहिस्सतिहि وَإِنْ وَجَدَهَا زَائِدَةً فَالْبَيْعُ فَاسِدٌ۔ ترجمہ سماعت کریں، وَلَوْ قَالَ بِعْتُ مِنْكَ هَذِهِ الرِّزْمَةَ، اور اگر بائے نے کہا کہ میں نے آپ کے ہاتھ یہ کپڑے کی گٹھری بیچ دی، عَلَىٰ أَنَّهَا أَشَرَةُ أَثْوَابٍ بِمِئَةِ دِرْحَمٍ، اس شرط پر کہ اس میں 10 کپڑے ہیں 100 درہم کے عوض، كُلُّ ثَوْبٍ بِعَشَرَةٍ
हर कपड़ा 10 दिरहम के एवज। आप देख रहे हैं कपड़ा पैमाइशी अशिया के कबील से है, वस्फ है, और वस्फ के मुकाबले में कीमत नहीं आती। लेकिन ये जो जुमला उसने बढ़ा दिया, कुल सौबिन बिआशरतिन, इस जुमले ने इस वस्फ को असल बना दिया। आगे मुसन्निफ फरमाते हैं, फइन वजदहा नाकिसतन, अगर मुश्तरी ने कपड़ा बजाय 10 के 9 कम पाया, नाकिसतन कम पाया, फरमाते हैं जाज़ल बैउ बिहिस्सतिही, तो बै उसके हिस्से समन के इवज जायज़ हो जाएगी। वइन वजदहा ज़ाइदतन, और अगर मुश्तरी ने कपड़ा ज़ाइद पाया, बजाय 10 के 11 कपड़ा निकल गया, फल बैउ फासिदुन, तो बै फासिद हो जाएगी। मुसन्निफ अलैहि रहमा इस इबारत में जो सूरत मसअला जिक्र कर रहे हैं वो ये है कि एक शख्स ने कपड़े की गठरी सामने रखी और मुश्तरी को कहता है कि मैंने आपको ये कपड़े की गठरी बेच दिया इस शर्त पर कि इस गठरी में 10 कपड़े हैं 100 दिरहम के इवज, और हर कपड़ा 10 दिरहम के इवज। तो अब मसले की दो सूरतें बनेगी। पहली सूरत यह है कि या तो वो कपड़ा बजाय 10 के 9 निकलेगा कम, तो मुसन्निफ फरमाते हैं चूंकि उसने कुल सौबिन ब्याशरतिन बोलकर वस्फ को असल बना दिया, लिहाजा कम निकलने की सूरत में एक कपड़ा 10 दिरहम के हिसाब से 9 कपड़ों का 90 दिरहम होगा। इसको 90 दिरहम देकर अपना 9 कपड़ा वो ले सकता है। वह इन वजदहा ज़ाइदतन, लेकिन अगर ये कपड़ा बजाय 10 के 11 निकल गया, फल बैउ फासिद, तो बै फासिद हो जाएगी कपड़े के तमाम अफराद में। सवाल ये पैदा हुआ, ये मसला तो बिल्कुल ज़मीन की तरह है, जैसे जमीन पैमाइशी अशिया के कबील से है, ऐसे ही कपड़ा भी पैमाइशी अशिया के कबील से है। लिहाजा जमीन वाले मसले में 90 गज निकल रही थी जमीन बजाय 100 गज के, तो 90 दिरहम उसको देने हो रहे थे, और जमीन जब जाइद निकल रही थी बजाय 100 गज के, तो वहां बजाय 100 गज के 110 गज जब निकल रही थी तो वहां पर भी बेजायज हो रही थी। लिहाजा जब जमीन भी पैमाइशी अशिया के कबील से है, तो जैसे वहां मबी कम निकल रही थी तो भी बेजायज, और मबी की मकदार जब वहां जाइद निकल रही थी तो भी बेजायज, ऐसे ही कपड़ा भी जब पैमाइशी अशिया के कबील से है तो कम निकलने की सूरत में बेजायज होना चाहिए, जैसे कि यहां जायज हो रही है, उस पर कोई एतराज नहीं। लेकिन जब वो कपड़ा जाइद निकल रहा है, मबी की मकदार जाइद हो रही है, तो जमीन के मसले में तो बेजायज हो गई, कपड़े के मसले में बेजायज क्यों नहीं हुई, ये फर्क क्यों हुआ? तो उसका जवाब यह है कि जमीन वाले मसले में बजाय 100 गज के जब वो 110 गज निकली, तो ये जो 10 गज जमीन वहां जायद निकली वो क्वालिटी और सिफात में 100 गज वाली जमीन से मुख्तलिफ नहीं थी, इसलिए वहां लेने और देने में किसी किस्म के इख्तलाफ और झगड़े का खदशा नहीं था। बरखिलाफ कपड़े की इस गठरी में, जिसमें 10 के बजाय 11 कपड़े निकल गए और बै 10 कपड़े की हो रही है, और वो मुख्तलिफुल अनवा, मुख्तलिफ क्वालिटी के कपड़े हैं, मुख्तलिफ सिफात के कपड़े हैं, तो यहां छांटने में इख्तलाफ होगा कि मुश्तरी उन 10 कपड़ों को छाटेगा जो अच्छा होगा, और बाय वो 10 कपड़ा देना चाहेगा जो खराब होगा, रद्दी होगा, तो एक कपड़े के छांटने में यहां इख्तलाफ होगा, जायद निकलने की सूरत में जो निजा और झगड़े का सबब बनेगा, इसलिए यहां मबी की मकदार के जायद निकलने की वजह से बेफासिल हो रही। आगे की इबारत में मुसन्निफ अलैहि रहमा जिक्र फरमाते हैं, वमम बा दारन दखल बिना उहा फिल बैई व इल्लम युसम में, एक शख्स ने घर बेचा तो घर की इमारत बै में दाखिल हो जाएगी गरचे अक्द में उसको बयान ना किया गया हो। आगे फरमाते हैं, वमम बा अर्ज़न, एक शख्स ने जमीन बेचा, दखल मा फीहा मिनन नखली व शजरी फिल बैई, तो जमीन में लगे हुए खजूर के दरख्त और दूसरे दरख्त बै में दाखिल हो जाएंगे, व इल्लम युसम्मी, गरचे उसने मजलिस अक्द के अंदर उसका जिक्र ना किया हो। वला यदखुलु ज़रउ फी बैइल अर्ज़, जमीन के अक्द में, जमीन के मामले में खेती दाखिल नहीं होगी, इल्ला बित तस्मियती, मगर बयान कर देने से।
इस इबारत में मुसन्निफ अलैहिर्रहमा ये जिक्र कर रहे हैं कि हर वो चीज़ जो मबी के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाले करार का दर्जा रखे, वो उस शय के फरोख्त होने पर बय में ऑटोमेटिक दाखिल हो जाती है, उसको बोलने की ज़रूरत नहीं है। उसकी मुसन्निफ अलैहिर्रहमा ने दो मिसाल दी। पहली मिसाल ये दी कि एक शख्स ने जब घर बेचा तो घर की इमारत, दरवाज़े, खिड़कियाँ और हर वो चीज़ जो इसमें दार के तहत आता है और वो घर के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा रखता है, जैसे खिड़की है, दरवाज़ा है, छत है, दीवार है, ये उस मबी का लाजमी हिस्सा है और उसके साथ वो मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा रखता है। लिहाजा जब उस मबी का लाजमी हिस्सा है और मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा रखता है तो वो बय के अंदर बगैर बोले ही दाखिल हो जाएगा। दूसरी मिसाल मुसन्निफ अलैहिर्रहमा जिक्र कर रहे हैं कि ज़मीन बेचा, ज़मीन में खजूर के दरख्त लगे हैं, आम के दरख्त लगे हैं और दीगर दरख्त लगे हैं, तो ये सारे दरख्त ज़मीन के साथ लगाने वाला हमेशा हमेश के लिए लगाता है, उसको हर छः महीना, साल, दो साल में नहीं काटा जाता, तो ये दरख्त भी ज़मीन के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा रख रहे हैं। लिहाजा जब ये मबी के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा रखेंगे, अब अगर कोई शख्स अपनी ज़मीन को बेचे तो उस ज़मीन की बय में ये दरख्त भी बय के तहत दाखिल हो जाएंगे, इन दरख्तों का अलग से बाय को कोई पैसा नहीं मिलेगा। तीसरी मिसाल तीसरे मतन के अंदर मुसन्निफ अलैहिर्रहमा जिक्र कर रहे हैं कि हर वो चीज़ जो मबी के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा ना रखे वो बय में बगैर तस्मिया के, बगैर बयान किए हुए दाखिल नहीं होगी। उसकी मिसाल मुसन्निफ अलैहिर्रहमा यहाँ ये दे रहे हैं कि एक शख्स ने अपनी खेती की ज़मीन बेचा, 5 एकड़ खेती की ज़मीन थी, उस पर गंदम की काश्त की हुई थी, गंदम के पौधे उस पर लहलहा रहे थे और उसी हालत में उसने अपनी 5 एकड़ ज़मीन को बेच दिया, तो ज़मीन की बय में गंदम के ये लहलहाते हुए पौधे बय में दाखिल नहीं होंगे, क्योंकि ये गंदम के लहलहाते हुए पौधे ज़मीन के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार का दर्जा नहीं रखते हैं, क्योंकि इन पौधों को लगाने वाले ने ज़मीन के साथ इनको हमेशा हमेश के लिए नहीं लगाया है, आर्जी तौर पर लगाया है, लिहाजा उसको अलग से बयान करना पड़ेगा। अगर बाय को, अगर मुश्तरी को वो पौधे गंदम के लेने हैं तो उसको अलग से बयान करना होगा और उसकी अलग से कीमत लगानी होगी, महज जमीन के अक्द में वो दाखिल नहीं होगी। मुसन्निफ अलैहिर्रहमा के इन मुतून पर, जिसको मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार और मुत्तसिल ब इत्तिसाल करार ना रखने की जो सूरत मुसन्निफ ने बयान की है, एक असरी मसला इबारत की मुनासबत से जिक्र करना मुनासिब मालूम होता है, और वो मसला है इनाम यानी प्राइस को सामान से अलग करके बेचने का हुक्म शराई। बास कंपनियां अपने सामान के खरीदने वाले को इनाम यानी प्राइस से नवाजती हैं, जैसे कि मार्केट में इसका रिवाज आम हो चुका है। कंपनियां अपने प्रोडक्ट की अहमियत को बढ़ाने के लिए गाहक और मुश्तरी हजरात के तवज्जोहात को इस प्रोडक्ट की तरफ मबजूल करने के लिए वो उस पर इनाम रखती हैं। मसलन 4 साबुन के पैकेट पर 1 चम्मच, 1/2 किलो चाय पत्ती के पैक पर 1 चीनी का कप या ग्लास वगैरह वो इनाम और प्राइस की तरफ सामान के साथ में फ्री में अपने गाहकों को देती हैं। लेकिन दुकानदार हजरात ये उसके साथ में ये मामला करते हैं कि सामान की अलग कीमत लगाकर उसको अलग से फरोख्त करते हैं और इनाम और प्राइस की कीमत अलग से लगाकर उसको अलग से फरोख्त करते हैं, यानी उस प्राइस और इनाम को फ्री में अपने ग्राहकों को नहीं देते, जबकि इनाम मबी यानी सामान के ताबे और जुज़ की हैसियत रखता है जो सिर्फ सामान के खरीदार मुश्तरी का हक है। दुकानदार का इनाम को सामान से इस तरह अलग करके फरोख्त करना शरअन जायज नहीं। इस असरी मसले को मतन पर मुंतबिक करने से पहले एक फिकही जाब्ता जानना जरूरी होगा कि वो कौन कौन सी चीजें
जो मबी के तहत दाखिल हैं और वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो मबी के तहत दाखिल नहीं हैं, तो उसकी कुल तीन सूरतें हैं। पहली सूरत यह है कि हर वो चीज़ जो मबी के साथ मुत्तसिल ब इत्तिसाले करार का दर्जा रखे वो बै के अंदर बगैर जिक्र के दाखिल हो जाएगी। उसकी मिसाल मुसन्निफ अलैहिर रहमान ने मतन में खुद दे दी कि बैए दार में दार की इमारतें, दरवाजे, खिड़कियां ये बगैर बोले दाखिल हो जाएंगी। जमीन की बै में, जमीन में लगे हुए दरख्त ये बै के अंदर जमीन की बै में खुद बखुद दाखिल हो जाएंगे। नंबर दो, हर वो चीज जो उर्फन मबी में दाखिल है, उर्फ रिवाज के एतबार से उसको मबी का हिस्सा समझा जाता है, वो भी बगैर बोले बै के, वो भी बगैर बोले मबी में दाखिल होगी। मसलन उसकी मिसाल, हम दुकानदार से कोई सामान खरीदते हैं तो वो दुकानदार उस सामान के साथ में कैरी बैग और थैली वैसे ही देता है, लिहाजा ये थैली फ्री में नहीं मिलती, आप मार्केट में लेने जाएं तो उसका इवज देना पड़ता है। लेकिन जब हम कोई सामान खरीदते हैं, छोटा सामान खरीदते हैं तो छोटी थैली, बड़ा सामान खरीदते हैं तो बड़ी कैरी बैग, बड़ी थैली, ये फ्री के फ्री में बाय मुश्तरी को देता है। तो ये उर्फो रिवाज है, उर्फो रिवाज में ये थैली, ये कैरी बैग मबी का हिस्सा है, लिहाजा वो भी बै में बगैर बोले दाखिल हो जाए। तीसरी सूरत है वो चीज़ें जो मबी के हुकूक व मराफिक के कबील से हों, ये चीज़ें बयान करने से बै में दाखिल होंगी और अगर बयान ना की गई तो बै में दाखिल नहीं होगी। उसकी मिसाल जैसे ज़मीन बेचा तो हक़ तरीक, हक़ शुर्ब, ये बोलेगा तो बै में दाखिल होंगी और अगर नहीं बोलेगा तो बै में दाखिल नहीं होगी। मस्कूरा ज़ाब्ते की रोशनी में इंतबाक बिल्कुल आसान हो गया कि उर्फ रिवाज में अशिया की ख़रीदारी पर कंपनियां जो इनाम और प्राइस से अपने ग्राहकों को नवाजती हैं वो उर्फ रिवाज को मद्देनज़र रखते हुए वो मबी का हिस्सा है, मबी के तहत वो फ्री में दाखिल है। और जब मबी के तहत वो फ्री में दाखिल है तो जैसे ज़मीन की बै में दरख्त बगैर बोले बै में दाखिल हो जाते हैं, घर के बै में, घर की इमारत और दरवाजे और खिड़कियां ये बगैर बोले बै के तहत दाखिल हो जाते हैं, उसकी अलग से कोई कीमत नहीं लगाई जाती, ऐसे उर्फ रिवाज में जब ये प्राइस मबी का हिस्सा हो गया, मबी के तहत दाखिल हो गए, तो ये भी मबी के तहत बगैर किसी इवज के, बगैर किसी पैसे के वो मुश्तरी का हिस्सा होगा, खरीदार का हक होगा, उसका अलग से प्राइस लगाकर उसको बेचना ये बिल्कुल जायज़ नहीं होगा, शरअन ये नाजायज़ होगा। इसी के साथ आज का हम सबक ख़त्म करते हैं, इंशाअल्लाह आइंदा मजलिस में मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।